ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ଆଜିର ଏ ଅଧ୍ୟାୟରେ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବା ସଂସ୍କୃତ ବ୍ୟାକରଣ। ସଂସ୍କୃତ ବ୍ୟାକରଣରେ ଆଗେ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ କାରକ, କାରକ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ବିଭକ୍ତି କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, କାରକ କେତେ ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ, ବିଭକ୍ତି କ'ଣ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ। ଏବଂ ଦ୍ୱିତୀୟ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଆମେ କ'ଣ ପଢ଼ିଥିଲେ, କର୍ତ୍ତା କାରକ ପ୍ରଥମା ବିଭକ୍ତି, କେମିତି କର୍ତ୍ତା କାରକରେ ପ୍ରଥମା ବିଭକ୍ତି ହୁଏ ସେ ନିୟମାବଳୀ ଗୁଡ଼ିକ ଜାଣିଥିଲେ। ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବା କର୍ମକାରକ ଦ୍ୱିତୀୟା ବିଭକ୍ତି। କ'ଣ ପଢ଼ିବା, କର୍ମକାରକ ଦ୍ୱିତୀୟା ବିଭକ୍ତି। କର୍ମକାରକରେ ଦ୍ୱିତୀୟା ବିଭକ୍ତି ହୋଇଥାଏ, କର୍ମକାରକରେ କ'ଣ ହୋଇଥାଏ, ଦ୍ୱିତୀୟା ବିଭକ୍ତି ହୋଇଥାଏ। ନା ତାହେଲେ ଆମେ କିଛି ଉଦାହରଣ ନେବା, କର୍ମକାରକରେ ଦ୍ୱିତୀୟା ବିଭକ୍ତି କେମିତି ହେଇଛି ଆମେ ପ୍ରଥମେ ଦେଖିବା। ନାଇଁ, ଛାତ୍ରଟି ସଂସ୍କୃତ ପଢ଼ୁଛି, ବାଳକଟି ଚିତ୍ର ଦେଖୁଛି, ତୁମେ ଭାତ ଖାଉଛ। ନାଇଁ, ତୁମେ ଭାତ ଖାଉଛ। ତାହେଲେ ଏଇଠି ତିନିଟି ଉଦାହରଣ ନେଇଛି। ଆମେ ପ୍ରଥମେ ଦେଖିବା ଛାତ୍ରଟି ସଂସ୍କୃତ ପଢ଼ୁଛି, ସଂସ୍କୃତରେ ଅନୁବାଦ କଲେ କେମିତି ହେବ ଏବଂ କର୍ମକାରକରେ କିଭଳି ଭାବରେ ଦ୍ୱିତୀୟା ବିଭକ୍ତି ହଉଛି। ନା କ'ଣ, ନା ମୁଁ କେତୋଟି ଚାରୋଟି ପଏଣ୍ଟ ଲେଖିଛି, ସେ ଚାରୋଟି ପଏଣ୍ଟ ଉପରେ ଧାରଣ ଦେବା ଦେଖିବା। ଏ ଚାରୋଟି ଯାକ ପଏଣ୍ଟ ଗୋଟିଏକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶନ କରୁଛି। ସେ କହୁଛି କର୍ତ୍ତାର ପ୍ରଧାନ ଲକ୍ଷ୍ୟକୁ କର୍ମ କୁହାଯାଏ। କର୍ତ୍ତାର ପ୍ରଧାନ ଲକ୍ଷ୍ୟ, କର୍ତ୍ତାର ଯାହା ଲକ୍ଷ୍ୟ ଥାଏ, ଯାହା କରିବା ପାଇଁ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଥାଏ, ସେଇ ସ୍ଥାନରେ କ'ଣ ହବ, କର୍ମ ସ୍ଥାନରେ ଦ୍ୱିତୀୟା ବିଭକ୍ତି ହବ। ଏଇଟା ମଧ୍ୟ ଆମେ ବୁଝିଲେ ଗୋଟିଏ ଅର୍ଥରେ। ଆଉ ଗୋଟିଏ ଅର୍ଥରେ ବୁଝେ, କ୍ରିୟା ଦ୍ୱାରା କର୍ତ୍ତା ଯାହା ପାଇବାକୁ ଇଚ୍ଛା କରେ ତାହା କର୍ମ ଅଟେ। ଏବଂ ଯେତେବେଳେ କ୍ରିୟା ଦ୍ୱାରା କର୍ତ୍ତା ଯାହା ପାଇବାକୁ ଇଚ୍ଛା କରେ, ଆମେ ଦେଖିବା ଛାତ୍ରଟି ସଂସ୍କୃତ ପଢ଼ୁଛି, କ୍ରିୟା ଦ୍ୱାରା କାହାକୁ ପାଉଛି, ନା ସଂସ୍କୃତ ପାଠ ପଢ଼ାଟିକୁ ପାଉଛି। ଏଣୁକରି ତାକୁ କ'ଣ କହିବା, ଇଚ୍ଛା କରେ ତାହାକୁ ହିଁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା, କର୍ମ ବୋଲି କହିବା। ତାହେଲେ ଏମିତି ବି ବୁଝିପାରିବା ଆମେ, ନାଇଁ କି, ତା ତ କ୍ରିୟା ଦ୍ୱାରା କର୍ତ୍ତା ଯାହା ପାଇବାକୁ ଇଚ୍ଛା କରେ, କ୍ରିୟା ଦ୍ୱାରା ପଢୁଛି, କିଏ ପଢୁଛି, ନା ଛାତ୍ର ପଢୁଛି, ଛାତ୍ରଟା କ'ଣ ପଢୁଛି, ସଂସ୍କୃତ କ'ଣ ପାଇଲା, ସଂସ୍କୃତ ପଢ଼ାଟା ପାଇଲା। ଏଣୁକରି ସଂସ୍କୃତ ପଢ଼ା ପାଇବାଟାକୁ ହିଁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା, କର୍ମ ବୋଲି କହିବା। ତାହେଲେ ଦୁଇଟା ଅର୍ଥରେ ବୁଝିଲେ। ଆଉ କ'ଣ କହୁଛି, କର୍ତ୍ତାର ଯାହା ଅତ୍ୟନ୍ତ ଇପ୍ସିତ ତାହାକୁ କର୍ମ କୁହାଯାଏ। ଏବଂ କର୍ତ୍ତାର ଇପ୍ସିତ ମାନେ ସେଇ ଲକ୍ଷ୍ୟ ହେଲା, ନା ଆମେ କର୍ତ୍ତାର ଯାହା ଅତ୍ୟନ୍ତ ଇପ୍ସିତ, ଯାହା ଆବଶ୍ୟକତା, ଅତ୍ୟନ୍ତ ଆବଶ୍ୟକତା ବା ତାର ଯୋଉ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଅଛି, ସେ ଲକ୍ଷ୍ୟକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ କ'ଣ କହିବା, କର୍ମ କହିବା। ତାର କ'ଣ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଅଛି, ଇପ୍ସିତ ଅଛି, ଆକାଂକ୍ଷା କ'ଣ ଅଛି, ଆକାଂକ୍ଷା ସଂସ୍କୃତ ପଢିବାଟା ହଉଛି ତାର ଆକାଂକ୍ଷା। ତାହେଲେ ସଂସ୍କୃତ ହଉଛି କ'ଣ, ତାର ଆକାଂକ୍ଷା। ତାର ଆଉ କ'ଣ କହୁଛି, ଅନୁକ୍ତେ କର୍ମ ଠାରେ ଦ୍ୱିତୀୟା ହୁଏ। ଏବଂ ଯଦି ମନେକର ମୁଁ କହିଥିଲି, ଯଦି କର୍ତ୍ତା ଉକ୍ତ ହେଇଯାଏ ତାହେଲେ କର୍ତ୍ତା ସ୍ଥାନରେ ପ୍ରଥମା ବିଭକ୍ତି ହେଇଥାଏ, ଏବଂ କର୍ମ ଯଦି ଉକ୍ତ ହେଇଯାଏ କର୍ମ ସ୍ଥାନରେ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ପ୍ରଥମା ହେଇଯିବ, ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ। କିନ୍ତୁ ଏଠା କ'ଣ ହଉଛି, କର୍ମ ଯଦି ଅନୁକ୍ତ ହେଇଯାଏ ତାହେଲେ କର୍ମ ସ୍ଥାନରେ କ'ଣ ହବ, ଦ୍ୱିତୀୟା ବିଭକ୍ତି। ଉକ୍ତ ହେଲେ କର୍ମ, ଯଦି ଉକ୍ତ ହେଲେ କର୍ମଟା ପ୍ରଥମା ବିଭକ୍ତି ହେଇଯିବ, କର୍ମ ଯଦି ଅନୁକ୍ତ ହେଇଯାଏ ତାହେଲେ ଦ୍ୱିତୀୟା ବିଭକ୍ତି ହେବ। ବୁଝିବା, ଏବେ ଉଦାହରଣ ଦେଖିବା। ନା କ'ଣ, ଏଠାରେ ଛାତ୍ରଟି ସଂସ୍କୃତ ପଢୁଛି, ଆମେ ଜାଣିଛେ ନା ଯିଏ କାର୍ଯ୍ୟଟି କରୁଛି ସିଏ ହଉଛି କର୍ତ୍ତା, ଏ କ୍ରିୟାଟିକୁ ଯିଏ ସମ୍ପାଦନ କରୁଛି ସିଏ ହଉଛି କର୍ତ୍ତା। ତାହେଲେ ଏଠି କିଏ, ନା ଛାତ୍ରଟି ହଉଛି କ'ଣ, କର୍ତ୍ତା, ପଢୁଛିଟା ହଉଛି ଗୋଟେ କ୍ରିୟାପଦ, ନାଇଁ। ତାହେଲେ ନା ଏ ପଢିବା କାମଟା କିଏ କରୁଛି, ନା ଛାତ୍ର କରୁଛି, କ'ଣ ପଢୁଛି, ନା କିଏ ପଢୁଛି, ନା ଛାତ୍ରଟି ପଢୁଛି। ତା ଅର୍ଥ ଆମେ କ୍ରିୟାପଦରୁ କାହାକୁ ପାଇଗଲେ, କ୍ରିୟାକୁ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଶ୍ନ କଲେ ତାକୁ ଆମେ କାହାକୁ ପାଇଲେ, କର୍ତ୍ତାକୁ ପାଇଲେ। କର୍ତ୍ତା କ'ଣ କହିବା, ଆମେ କର୍ତ୍ତା, ନା କ୍ରିୟା କାର୍ଯ୍ୟଟିକୁ ଯିଏ ସମ୍ପାଦନ କରୁଛି ତାକୁ ହିଁ କ'ଣ କୁହାଯିବ, କର୍ତ୍ତା କୁହାଯିବ। ଏଣୁକରି ଛାତ୍ରଟା ହେଲା କର୍ତ୍ତା। ତାହେଲେ ଆଉ କ'ଣ ହେଲା, ନା ସେ କହୁଛି କର୍ତ୍ତାର ପ୍ରଧାନ ଲକ୍ଷ୍ୟ କ'ଣ, ସେ ପ୍ରଧାନ ଲକ୍ଷ୍ୟଟାକୁ ହିଁ କୁହାଯାଏ କ'ଣ, କର୍ମ। ଏଣୁକରି ଛାତ୍ର କ'ଣ ପଢୁଛି, ନା ତାର ମୁଖ୍ୟ ଲକ୍ଷ୍ୟ କ'ଣ, ତାର ମୁଖ୍ୟ ଆକାଂକ୍ଷା କ'ଣ, ଏବଂ ତାର ଅତ୍ୟନ୍ତ ଇପ୍ସିତ କ'ଣ, ନା ସଂସ୍କୃତ ପଢିବା। ତା ତ ସଂସ୍କୃତଟା ହଉଛି କ'ଣ, ସଂସ୍କୃତ ପଦଟା ହଉଛି ତାର କର୍ମ ପଦ, ସଂସ୍କୃତଟା ହଉଛି କ'ଣ, କର୍ମ ପଦ। ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଲେ କର୍ତ୍ତା ସ୍ଥାନରେ କ'ଣ ହବ, ନା ପ୍ରଥମା ବିଭକ୍ତି ହବ ସଦାବେଳେ, ନାଇଁ କି, କ'ଣ ହବ, ପ୍ରଥମା ବିଭକ୍ତି।
एवं संस्कृत ताले जदि एटा कर्म होला आमे जानिछे कर्म कारक रे कोन हबो कर्म कारक रे द्वितीय विभक्ति हबो एणु करी कर्म ठारे कर्माणि द्वितीया कर्माणि द्वितीया ताले कर्म स्थान रे कोन हबो द्वितीय विभक्ति हबो नै तबर क्रिया पद सिद्ध अछि लागि आ थारे के परस्पर पद सहित ताले आमे देखबा संस्कृत ट्रांसलेशन करबा छात्रटि टीटा है गुड़िया गोटिया छात्र अछि नै कि जत्ते बेले कर्ता एकवचन रहइबो क्रिया एकवचन रहइबो कर्ता जदि बहुवचन रहला क्रिया मध्ये बहुवचन रहइबो ताहले कर्ता गोटी अछि ताहले छात्र ह कोन हला छात्र ह कोन करछि संस्कृत पढ़ी संस्कृत रे कोन हबो ना द्वितीय विभक्ति हबो आमे देखिले एबे संस्कृत रे कोन हियो द्वितीय विभक्ति ला तार कोन हला संस्कृतम कोन करछि पढुछि पठति ताले आमे जानिले ताले छात्र ह संस्कृतम पठति छात्रटी संस्कृत पढुअछि एटा बुझा पड़ला तापर से देखुछि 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 टा होछि कोन क्रियापद नै बालकटी होछि कोन कर्तापद हेले देखुछि कोन देखुछि बालकटी कोन देखुछि ना चित्र देखुछि ए चित्रटा होछि कोन कर्मपद ताले आमे देखिबा कर्मपद स्थान रे कोन हबो ना द्वितीय विभक्ति हबो एणु करि कोन हबो ना बालक चित्रम कौन हम पश्यति हला बालक चित्रम पश्यति कर्म स्थान रे कोन हिची द्वितीय विभक्ति हिची तापर तुमे भात खाउ छ ताहाले कोन बैडा खाउ छडा हो किए ना खाउ छडा हो क्रिया पद तुमे हो छ कोन कर्ता पद एणु कर भातडा कोन कर्म तार निश्चित बा कर्म जहा करिबा को इच्छा करछि कर्ता नै कि कर्ता कोन इच्छा करछि भात खाइबा को इच्छा करछि एणु करि कर्म स्थान रे कोन हबो द्वितीय विभक्ति हबो ताले तुम अर्णम कोन खादसि तुमे अर्ण बा तुमे भात खाउ छ ताले अर्ण स्थान रे कोन हेगला द्वितीय विभक्ति ताल देखिला में छात्र संस्कृत पठती बालक चित्रम पश्यति त्वम अर्णम खादसि ताले एठरे आमे देखिले कर्मपद स्थान रे द्वितीय विभक्ति हेछि आ उडे जिंस आइडे देखिबो अनुक्ते अनुक्त कर्म ठारे द्वितीय होय जाय एठारे कर्मपद उक्त न होइतिबा हेतु अनुक्त होइतिबा हेतु कर्म स्थान रे द्वितीय विभक्ति हेला एणु ताकु संस्कृत रे कहा जाय अनुक्ते कर्तरी द्वितीया अनुक्ते कर्तरी द्वितीया आमे से पूर्व क्लास रे कोन कहिथिले ना उक्ते कर्माणि प्रथमा यदि कर्ता उक्त हुए ताहाले उक्त स्थान रे कर्म स्थान रे प्रथमा विभक्ति हुए किंतु एठारे आमे कोन पढिले अनुक्ते कर्माणि द्वितीया ता अर्थ यदि कर्म पदटी अनुक्त रुहे ताहा हेले कर्म ठारे कोन हेजिवो द्वितीय विभक्ति हेबो आउ कोन अनुक्त का अर्थ एठारे कोन हेगला ना कर्ताटा उक्त हेजिवा हेतु कर्मटा अनुक्त हेगला एणु करि कर्म ठारे द्वितीय विभक्ति हेला बुझा पड़िला तापर आमे आउ गोटे जिनस देखिबा नै तार आमे 2 नंबर देखिबा नै कि 2 नंबर कोन लेछि ना अधि उपसर्ग युक्त सिंह स्था आस ता आस्थातुर प्रयोग रे अधिकरण स्थान रे कर्म संज्ञा हुए ताहाले आमे देखिबा को धातु ना सिंह धातु आउट होची स्था धातु आउट होची आस धातु नै की धातु ना सिंह स्था आस से कोची अति उपसर्ग युक्त सिंह सिंह स्था आस धातुर प्रयोग रे अधिकरण स्थान रे कर्म संज्ञा हुए आमे ए अधि उपसर्ग छाड़ दबा प्रथमे युक्तटा छाड़ दबा कि पर्यंत ता अर्थ से कोची सिं सिं स्था आस धातु रो प्रयोग रे अधिकरण अधिकरण प्राप्त हुए किंतु जदि खाली जदि आमे देखिबा सिं धातु स्था धातु आस धातु ए भड़िया रूप भगवान वैकुंठ रे अधिशयन करंती राजा सिंहासन रे बसी छंती गुरु आसन रे बसी छंती एठारे जदि रे ठारे मानक ठारे शब्दटी आसुची ताहाले से रे ठारे सप्तमी हबा कथाई
सप्तमी न होई कौन हब द्वितीय विभक्ति हब केमिति ना जदि आ पूर्वरे अधि उपसर्ग लागि जाए ताहा हेले कौन होती सप्तमी न होई सप्तमी न होई कौन हब सप्तमी न होई कि द्वितीय विभक्ति हब कौन हब द्वितीय विभक्ति हब सप्तमी विभक्ति न होई कि द्वितीय विभक्ति हब कौन स्टिंग्स ता आस धातु पूर्व रे यदि अधि उपसर्ग लागे कौन आमर जो 22 टा उपसर्ग अछि ता अर्थ 22 टा उपसर्ग भीतर गुटे उपसर्ग ए अधि उपसर्ग यदि लागि जाए ताहाले से सप्तमी हवा जागा रे कौन है जीवो द्वितीय विभक्ति है जीवो ताहाले आमे देखि दवा एटा थाउ एटा प्रथमे देखिबा भगवान वैकुंठ रे अधिशयन करंती ता अर्थ आमे जेते बेले वाक्य टुकु देखु जे वैकुंठ रे रे ठारे मानंक ठारे सप्तमी विभक्ति हुए आमे जानिचे अधिकरण स्थान रे सप्तमी विभक्ति हुए किंतु सीए कहुची यदि मन कर ए सप्तमी विभक्ति न होई एठारे कौन हब द्वितीय विभक्ति हेब के को जगह रे ना यदि सिंह धातु स्था धातु आस धातु तातो रहिबा बा वास करिबा अर्थ को यदि बुझौथिबो ताहाले सेही स्थान रे कोन हबो द्वितीय विभक्ति हबो सप्तमी न होई द्वितीय विभक्ति हबो ताहाले आमे देखिबा एठारे कोन होउची सप्तमी न होई किंदी भगवान तातो हरिहि वैकुंठ रे ठारे मानंक ठारे कोन हबो कथा सप्तमी विभक्ति हबा कथा हैला किंतु एठारे सप्तमी न हे कोन हबा ना एठारे सप्तमी न हे कि द्वितीय विभक्ति हेबो ताले कोन बई कु ठम ता अर्थ कोन हेला हरि बई कुंठम आम कोन हेला यदि मन करे हेतिले कोन हेतांता बई कुंठे एमिति हेतांता वैकुंठे हेतांता किंतु वैकुंठे न हे कि कोन हबो वैकुंठम हो वैकुंठम अधि सेते तार कोन हिबो अधि सहन कर माने अधि सेते तार देखा तार अर्थ हरि हि वैकुंठे सेते एम के हबा कथा किंतु न हे से कोन अधि उपसर्ग जत बले लागि जाउची ए अधि उपसर्ग लागि जिबा हेतु कोन है कि ना सप्तमी न हे कि द्वितीय विभक्ति हला बुझि पल्ला ना हरि वैकुंठम अधि सेते ता अर्थ एटे सप्तमी न हे कोन है गला द्वितीय विभक्ति हला बुझा पड़ला तापर आमा आउट देखिबा राजा सिंहासन रे बसी छथि राजा सिंहासन रे बसी छथि ताने राजा सिंहासन रे बसथि कोन हो एठारे कोन जी ए सिंहासन स्थान रे सप्तमी विभक्ति न होई कोन हो द्वितीय विभक्ति हेबो कोन हो द्वितीय विभक्ति हेबो ताले एठारे कोन हो कथा सप्तमी हो कथा सिंहासन रे रे ठारे मानक ठारे सप्तमी विभक्ति अछि सप्तमी विभक्ति न होई कोन हो द्वितीय विभक्ति ले हेबो केमिति ना अधि उपसर्ग लगे अधि उपसर्ग जेते बळे आमे लगेबा ताहा हले कोन हिजो बास करिवा स्थान रे वा बसीवा स्थान रे कोन हिजो ना द्वितीय विभक्ति हेइ जीवो ताले आमे देखिबा उदाहरण दी कोन हो भूपति ही कौन हब सिंहासन रे सिंहासन न हो कि कौन है जीव सिंहासनम कौन कर जी बसी छंती बसी छंती कौन हब तार तो स्थाची अधि तिष्ठति अधि तिष्ठति तार्थ राजा सिंहासन रे बसिसंती भूपत भूपति ही सिंहासनम अधि तिष्ठति राजा सिंहासन रे बसिसंती अधि उपसर्ग लागि जिबा हेतु कोनाला
द्वितीय विभक्ति हला हबा कथा कौन सप्तमी हबा कथा सप्तमी न होई कौन हेला द्वितीय विभक्ति हला तापर देखिबा तृतीय रो गुरु आसन रे बसी छंती गुरु आसन रे बसंत आसन रे कौन हबा कथा सप्तमी हबा कथा सप्तमी न होई कौन हबो द्वितीय विभक्ति हबो कौन लगेले ना अधि उपसर्ग लगेले ताहाले देखिबा ताहाले कौन हला तीन नंबर रे ना से कोजी गुरु हो आसनम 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 और ध्यास्ते अधियुक्त अस्ते अध्यास्ते गुरु आसन अध्यास्ते तार्थ एठारे अधि उपसर्ग लागिथिबा हेतु एठे अधि उपसर्ग लागिथिबा हेतु कोन हेति आसनम स्थान रे द्वितीय विभक्ति हेछि ताले आमे देखिले ना आमे एटा मने रखिबा अधि उपसर्ग युक्त कोन ना चदि मन कर धातु मानंक पूर्व रे चदि अधि उपसर्ग लागे ताहा हेले सिंह धातु स्था धातु आज धातु पूर्व रे चदि अधि उपसर्ग लागि जाए ताहा हेले से स्थल रे प्रयोग स्थल रे अधिकरण न होई कोन हे किबो अधिकरण स्थान रे कर्म संज्ञा होई जीवो तार आमे देखिले भगवान वैकुंठ रे अधिशयन करंती किंतु एठारे रे ठारे मानक ठारे सप्तमी विभक्ति होबा कथा सप्तमी न होई कोन हला द्वितीय विभक्ति होबो कोन ना हरि ही वैकुंठम अधिसेते सेमि के आउ कोन राजा सिंहासन रे बसी छंती राजा भूपतः सिंहासनम अधितिष्ठति गुरु हु आसन रे बसी छंती गुरु हु आसनम अध्यास्ते बुझा पड़ला ताल देखिबा तृतीय नंबर के हमें ताले आमे देखिबा तीन नंबर ता कोन अछि बस धातु पूर्व रे यदि उप अनु अधि ओ आ उपसर्ग रहिले अधिकरण स्थान रे कर्म संज्ञा हुए ता अर्थ बस धातु जो अछि बस धातु पूर्व रे के रहिबो ना उप अनु अधि आ ए जो उपसर्ग ना बस धातु पूर्व रे बा बस धातु बसिया पूर्व रु ता उप अनु अधि उपसर्ग यदि बस धातु रे लागे उप अनु अधि आ ता हेले कोन हो सप्तमी न होई न होई कोन हो सप्तमी न होई कोन हो द्वितीय हो हला आमे नि बुझबा नाइ ताले बस धातु पूर्व रे यदि उप अनु अधि आ उपसर्ग लागे ताहा हेले कोन हो ना सप्तमी न होई कि द्वितीय विभक्ति हबो किंतु बस धातु यदि मन कर रे ठारे मानव ठारे जोटे थाए जे कारे सप्तम विभक्ति हबो कथा सप्तमी न होई कोन हबो द्वितीय विभक्ति हबो ताले देखिबा उदाहरण देखले आमे जानि परबा नाही कि ताले मुनि कुटीर रे बास करंती हरिणटी बण रे बास करूची चढ़ई बसारे बास करे कृषक गाँव रे बास करे ता अर्थ एठारे आमे गोटिए जिंस देखिले रे कुटीर रे बण रे बसारे गाँव रे ता अर्थ रे ठारे मानक ठारे के विभक्त हबा कथा सप्तमी विभक्त हबा कथा किंतु से कहूची जदि बस धातु बा बास कहिबा अर्थ रे जदि बुझौची ताहा हेले सेठे जदि मन कर उप अनु अधि आ उपसर्ग लागि जाए बस धातु पूर्व रे ताहा हेले ए जो सप्तमी अछि ए जो सप्तमी अछि ए सप्तमी न हे कि ए स्थान रे कोन हे जो द्वितीय विभक्ति हबो ताले आमे देखिबा ए उदाहरण सहरे आमे करिबा ताले कोन हबो कुटीर रे ए जो कुटीर रे अछि कुटीर रे कोन हबा कथा सप्तमी विभक्ति बा रे ठारे मानंग ठारे सप्तमी हबा कथा किंतु आमे सप्तमी न करि कोन करिबा द्वितीय करिबा ताहाले कुटीरम
हेले जदि मन कर ये द्वितीय व्यक्ति हला ताले बस बास करबा अर्थ रे आमे कोन लगेबा ताले उपबसति उप बसति ता अर्थ ए जो उप लागिबा हेतु ए जो उप उपसर्ग लागिबा हेतु आर कोन हेगला द्वितीय विभक्ति हेगला ताले मुनि हि कुटीरम उपबसति मुनि कुटीरे बास करंति बुझा पड़ला ता अर्थ एठारे सप्तमी न होई कोन हेगला द्वितीय विभक्ति हेगला बुझे पड़ला ता पर देखिबा तारे हरिणटी कोन करछि बण रे बास करूछि नै कि ताले हरिण ह कोन करछि बण रे बनम नै बास करूछि माने अनु बसति अनुबसति हरिणति हरिण बनम अनुबसति तात ए अनु लागि जीवा हेतु ए स्थान रे कोन हेला द्वितीय विभक्ति हेगला तात कोन हेला द्वितीय विभक्ति हेला हरि हरिण बनम अनुबसति सप्तमी स्थान रे द्वितीय विभक्ति हेला का पे हेला अनु पे ही हेला नै ताला हम पाइले तापरे चढ़ई बसारे बास करे ता अर्थ एठारे रे ठारे मानक ठारे अछि सप्तमी विभक्ति हबा कथा सप्तमी न कि कोन हबो द्वितीय विभक्ति हो ताहाले विहंगह एक वचन अछि विहंगह कोन बसारे कोन हबो नीढम नीढम कोन करछि अधिवसति अधि बसति निढम अधिवसति अर्थ चढ़े की बसारे बास करे देखा कृषक गाँव रे बास करे कृषक गाँव रे बास करे कृषक टी कौन करे गाँव रे बास करे गाँव रे ठारे मानव ठारे सप्तमी हवा कथा से सप्तमी न कि कौन द्वितीय व्यक्ति कृषक गाँव रे ग्रामे न है कि ग्रामम हव ना कि ग्रामम ग्रामे न है कि ग्रामम आवसति कृषक ग्रामम आवसति कृषक टी गाँव रे बास करछि ताहा तो आ उपसर्ग लागि थवा तो एठे द्वितीय विभक्ति हे गला ना कि ग्रामम ताले आमे जानले जे कोन जानले ना बस धातु पूर्व रे यदि उप अनु अधि आ उपसर्ग रहिताए ताहाले सप्तमी न होई कि कोन हिबो द्वितीय विभक्ति हबो एणु करि आमे देखिले मुनि कुटीर रे बास करंती हरिणटी बण रे बास करूछि चढ़ई बसारे बास करे कृषक गाँव रे बास करंती एही हिसाब रे रहिला एबे आमे भी आउ गोटे जिनिष मुनि कुटीरम उपवसति हे परिबो मुनि ही कुटीरम अनुवसति हे परिबो मुनि ही कुटीरम अधिवसति हे परिबो मुनि ही कुटीरम आवसति जहा लेखि चलिबो हला ठीक हे जो उपवास अछि उपवसति अछि ए उपवसति अर्थ रे यदि उपवसति अर्थ रे यदि उपवास अर्थ को बुझैला ताहाले तार विकल्प रे कोन हबो ना सप्तमी न होई कोन हेबो द्वितीय विभक्ति हबो बुझा पड़ला ना बुझा पड़ला नि ना से कहूची जदि उपवसति उपवसति टा जदि उपवास अर्थ रे बुझैला ताहा हेले से उपवास अर्थ रे बुझैले कोन हबो ना सेठारे जो आमे सप्तमी द्वितीय विभक्ति करूथिले किंतु द्वितीय न होकि सेई सप्तमी ही रहयो किंतु लागि दिबो कोन उप अनु अधि आ लागिबो बस धातु पूर्व रे उप अनु अधि आ लागिबो किंतु यदि उपवास अर्थ रे बुझौतिबो ताहा हले सेठारे द्वितीय विभक्ति न होकि सेई सप्तमी विभक्ति ही रहिबो हला तार आमे उदाहरण नबा श्रमिक कुडिया रे उपवास अछि ता अर्थ एठारे उपवास अर्थ को यदि बुझैला उपवास अर्थ को यदि बुझैला ताहा हले एक कुडिया स्थान रे आमे जो उप अनु अधि आवसति जो लगे की सप्तमी स्थान रे द्वितीय विभक्ति करि दोतिले से विकल्प आ द्वितीय हबो नाही किंतु उपवास अर्थ को यदि बुझैला ताहा हले सेही सप्तमी विभक्ति ही हबो श्रमिक कह कुटीरे कौन करछि उपवसति उपवसति
कह कुटी रे उपवसती श्रमिकटी कुड़िया रे उपवास अछि। एठारे रे कुटी रे सप्तमी विभक्ति हला कोन पे हला ए उपवसती जदि मन कर उपवास अर्थ रे बुझैला ताहा हेले उपवास अर्थ रे बुझैले कोन हब सेई सप्तमी विभक्ति हो द्वितीय विभक्ति न होई सेई सप्तमी विभक्ति ही रहबो। श्रमिक कुड़िया रे उपवास रे अछि अभि ओ नी उपसर्ग बीस धातु रो आधार रे कर्मकारक होइथा ना उदाहरण दैछि साधु लोक भलो बाट रे मन देउछि ना कि साधु लोक भलो बाट मन देउछि हेले से कहउछि जदि बीस धातु पूर्व रे जदि नी उपसर्ग किमा अभि उपसर्ग दुइटा जाक मिसिकि थिबो मिसि अभि आउ नी तापरे जाकि बीस धातु थिबो ताहाले सेठारे कोन हिबो से आधार रे कोन हिबो कर्मकारक हिबो। को आधार रे कर्मकारक हबो ना जदि अभि आउ नी मिसिकि जदि मन कर से धातु पूर्व रे लागि जाए ताहाले सेही आधार रे कोन हिबो कर्मकारक हिबो तार कोन हबो कर्मकारक हबो। तार उदाहरण आमे देखिबा उदाहरण देख कौन दी साधु लोक भल बाट को मन दे साधु सन मार्गम ताले साधु सन मार्गम अभिनिपी सते अर्थ एठारे अभि उपसर्ग नी आउ बीस धातु तार्थ जो बीस धातु अछि बीस धातु पूर्व रे के लागिछि नी लागिछि ता पूर्व को के लागिछि अभि लागिछि ना कि एही आधार को आधार रे ना जो नी उपसर्ग लागिछि एवं अभि उपसर्ग लागिछि एणु करि कोन हे जाइछि एही स्थल रे कोन छि ना द्वितीय विभक्ति हेछि कार ना भलो बाट को सन्मार्गम सन्मार्गम को माने साधु लोक भलो बाट को मन देउछि एणु करि मन देबा अर्थ रे मन देबा होछि बिसते हला मन देउछि रे बिसते बिसते पूर्व रे के लागिछि नी लागिछि नी पूर्व रु के लागिछि अभि लागिछि जदि अभि लागिछि ताहाले कोन हेजो द्वितीय विभक्ति हो एही आधार रे द्वितीय से आगोछि ना उपसर्ग बीस धातु आधार रे कर्म कारक होइ एणु करि आ आधार रे कोन हला द्वितीय विभक्ति हला ताहाले एठे अभिनिवेश करे आउ गुटे कोन होछि बेले बेले विकल्प स्थल रे कोन अछि हमें देखिबा विकल्प रे कोन अछि देखि लेबा उदाहरण नबा पिला मानकर पाठ रे आग्रह अछि एटा को अर्थ रे विकल्प अर्थ रे देखियो हमें नै विकल्प अर्थ रे विकल्प अर्थ विकल्प अर्थ रे कोन होछि पिला मानकर पाठ पढा रे आग्रह अछि नै एठारे हमें जदि मनकर करबा से कहउछि ना कोन हेजो एठे जो कोन हेछि द्वितीय विभक्ति अछि एठारे कोन हेजो सप्तमी विभक्ति हबो द्वितीय न होइ कि एठारे कोन हेजो सप्तमी विभक्ति हबो जिंति एठारे बीस धातु पूर्व रे नी आ ओ भी लागि कि एटा द्वितीय विभक्ति अछि किंतु एठारे सप्तमी विभक्ति हबो केंति देखिबा ताहाले बाळ का नां पाठे कोन आग्रह अछि अभि नी बी स ते अस्ति कोन अछि बालक नाम पाठे अभि नी बी सते अस्ति ता अर्थ एके देखो पिले जे कोन है छि अभि नी बी सते अर्थ रे द्वितीय विभक्ति है छि एठारे किंतु कोन है छि ना सप्तमी विभक्ति है छि हेले केमिति सप्तमी विभक्ति ना अर्थ एठे बिसते आग्रह अर्थ रे बुझैला एठे बिसते मन देवा अर्थ रे बुझैला जोठे मन देवा अर्थ रे बुझौती सेठारे द्वितीय विभक्ति होउची एवं जोठे आग्रह परिप्रकाश पाउची सेठारे कोन हबो सप्तमी विभक्ति हबो तार बुझा पड़ला ना बालकानां पाठे अभिनिविशते एठारे आग्रह थिबा हेतु आग्रह थिबा हेतु कोन हेला सप्तमी विभक्ति हेला एठारे मन देउची अर्थ को बुझौतिबा हेतु एठारे कोन हेला द्वितीय विभक्ति हेला ता अर्थ सेई आधार रे हबो किंतु एठारे आग्रह परिप्रकाश पाउतिबा हेतु कोन हेला
सप्तमी ये द्वितीय स्थान रे कौन है सप्तमी तो परिवर्तन घटिला। आज आम चार नंबर पर्यंत पढ़ले पाठर पुणी पांच रु नौ पर्यंत आउ गोटे अध्याय आम कौन करवा पाठ पढ़ा। लोकशिक्षा ऑफिशियल चैनल को आपण मानक सुस्वागत। ए चैनल रे आपण षष्ठ रु दशम पर्यंत प्रत्येक क्लास रो सबु विषय रो वीडियो गुडी को आपण पाई परिबे जहाकी आपणकर पिलामानक पई बहु उपदाय मध्ये सदस्य होई परिबो। तेनु आपण मानक अनुरोध ए चैनल को सब्सक्राइब करंतु पाखरे थिबा बेल आइकन को दबे दियंतु जहा द्वारा ए चैनल रे प्रसारित होउथिबा सबु वीडियो गुडी को आपणकु सहजरे मिलि परिबो। एवं जदि आपणकु वीडियो गुडी को पसंद लागुछि ताहेले निश्चित रूपे लाइक करी आमक